कुफर का चेहरा उतरा घर में अल्लाह का चेहरा उतरा जुल्फे कारे असदुल्लाह उठाने का था शौक जुल्फे कारे असदुल्लाह उठाने का था शौक कितने अस्हाब का इस शौक में शाना उतरा कितने अस्हाब इस शौक में शाना उतरा सुर्ख रूहक हुआ रे कुफर का चेहरा उतरा एक बार और मुझे गोद में ले लो बाबा एक बार और मुझे गोद में ले लो बाबा एक बार और मुझे गोद में ले लो बाबा एक बार मुझे गोद में ले लो बाबा वाह हुसैना का हुआ शोर हरम में बरपा के रूह से जो चले घर से शहे कर बो बला कह के ये दौड़ी सकी एक बार और मुझे गोद में ले लो
सोचती हूँ के तमाचे कोई मारे ना मेरे गोशवारे कोई कानों से उतारे ना मेरे वहम आते हैं मेरे दिल में न जाने क्या क्या एक बार और मुझे गोद में ले लो अब मैं प्यासी हूँ न पानी की जरूरत है मुझे कोई हाजत नहीं बस इतनी सी हसरत है मुझे देख लो फिर से मैं जी भर के तुम्हारा चेहरा एक बार और मुझे गोद में ले लो शैन बच्ची का जो ये हाल परेशान देखा रो के फरमाया के क्या हाल मेरी माहे लका जोड़ कर एक बार और मुझे गोद में ले लो बाबा सलावत أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله
وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى خصوصا على أبي القاسم محمد المصطفى صل على محمد وعلى محمد ثم الصلاة والسلام على أهل بيته الطيبين الطاهرين الشرفاء الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا اللهم صل على محمد وآل محمد ولعنة الله على أعدائهما من يومنا هذا إلى يوم الجزاء ما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد وهو قوله الحق بسم الله الرحمن الرحيم وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون صلوات الله اپنے دسویں مولا کی بتائی ہوئی زیارت کے کلمات پر کچھ نہ کچھ گزارشات ٹوٹے ناٹے لفظوں میں مسلسل پیش کرتا چلا رہا ہوں. ہم اب تک کچھ کلمات پر گفتگو کر چکے ہیں, اس میں تین سلام ہیں, یہ بھی پہلا سلام ہے جو چل رہا ہے. طویل گفتگو ہے, سبحان اللہ سبحان. اس میں تین سلام ہیں, ایک شہادت ہے اور پھر دعا ہے, یہ پانچ اس کے حصے ہیں. میں ابھی اس کے پہلے حصے پہ ہوں اور وہی ابھی تک ہم سے نہیں ختم ہو سکا, بہرحال کوشش کر رہے ہیں جلدی جلدی بیان ہو جائے. السلام علیکم یا اہل بیت, اہل بیت النبوہ پہلا, پھر اس کے بعد موعظہ اور رسالہ پہ گفتگو, پھر مختلف الملائکہ, محبت الوحی, معدن الرحمہ, خزان العلم, منتہی العلم, اصول الکرم, قادۃ الامم, سبحان اللہ, اولیاء النعم, عناصر الابرار پہ کل گفتگو ہوئی, سبحان اللہ, اور آج چند ٹوٹے پھوٹے جملوں میں دائم الاخیار پہ گفتگو کر. یہ جتنے بھی الفاظ چلے آ رہے ہیں کلمات, یہ دو الفاظ کا مرکب بن کر چلے آ رہے ہیں. اہل بیت نبوہ, موضع اور رسالہ, دو دو الفاظ. آج جو دو لفظ ہیں جن سے ترکیب بن کر اور ایک کلمہ بن رہا ہے وہ ہے دائم الاخیار. اخیار جمع ہے خیر والوں کی, صاحبان خیر. یہ جو کل لفظ تھا نا عناصر الابرار, یاد رکھیے گا پورے قرآن میں جہاں ابرار آیا ہے نا وہاں اس سے مراد ہر کوئی نہیں, فقط ولایت امیر المومنین کا کلمہ پڑھنے والے شیعہ اس سے مراد. تفسیری ذمہ داری سے گفتگو کر رہا ہوں. بسم اللہ. اور یہ جو لفظ ہے خیر, یہ بھی شیعوں کا ایک نام ہے, اخیار بھی شیعوں کا نام ہے. یعنی جو خیر والے ہیں, واہ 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 واہ. اب خیر کا مطلب بھلائی کیا گیا, نیکی کیا گیا, اچھائی کیا گیا, لیکن یہ نیکیاں تو مکے سے چلی مدینے تک چلتی رہی, لیکن کہیں کسی موقع پر بھی میرے نبی نے یہ نہیں کہا کہ یوں اعلان کرو. ہاں البتہ جب ایک مرتبہ غدیر خم پر سب کو روک لیا, پیچھے والوں کے آگے آنے کا انتظار ہوتا رہا, آگے والوں کو پیچھے پلٹایا گیا, تو ایک مرتبہ بلال سے کہا گیا بلال ذرا اٹھ کے جو چلے گئے ہیں انہیں بھی بلاؤ, جو آگے بکھر گئے ہیں انہیں بھی اکٹھا کرو, جو پیچھے آ رہے ہیں انہیں تیز تیز بلاؤ. کہا یا رسول اللہ اعلان
कैसे करूं? कहा आज इस तरह ऐलान करो कि खड़े हो के बावादे बुलंद कहो, हैया आला खैर लामत। तकबीर का ऐलान नहीं, आज का ऐलान रिसालत का ऐलान नहीं, आज का ऐलान किसी और शय का ऐलान नहीं। आज काम होना है वो अमल बताया जाना है जिसे अमल नहीं खैरुल अमल कहा जाए। जो मक्के से तबलीग शुरू की मदीने तक पहुंची, 23 साल रसूल तबलीग करते रहे, 63 साल किरदार से बताया है मुकम्मल तौर पर, जिसमें पहले 40 साल सिर्फ किरदार है, आखिरी 23 साल में किरदार भी है, गुफ्तार भी है, ऐलान भी है। उसके अंदर जो बताया वो कुछ अकीदा था, कुछ अमल था। आज वो बताना है जो अकीदे की भी मेराज है, अमल की भी मेराज है। बहुत सी कुरान मजीद की आयतें पढ़ सकता हूँ, बड़ी लंबी गुफ्तगू हो जाएगी, मैं जल्दी से समेटना चाहता हूँ क्योंकि वक्त के अंदर महदूद वक्त में हमने गुफ्तगू को तमाम करना है और वैसे भी इशारे ही काफी है। माशाल्लाह जितने जरखेज और जहीन लोग आप बैठे हुए हैं और जितनी खूबसूरती से समात फरमाते हैं, इशारे से भी बात आप तक पहुंच जाती है। देखिए, एक खास मौका ऐसा होता है कि जब इंसान को अल्लाह बहुत याद आता है और आना भी चाहिए, जिसे उस मौके पे भी अल्लाह नहीं याद आता ना, फिर उसे कभी भी नहीं आता। और वो मौका है जब किसी मैयत को देखे। याद रखना, बड़ा सख्त वक्त होता है जब किसी मैयत को देखें आप ना, कोई बंदा मरा हुआ हो, मर्द हो औरत हो, उस वक्त अपनी मौत याद आनी चाहिए। चले गुफ्तगू आई है तो मेरी आदत है, मैं ऐसे नहीं जाता हूं, बात ये भी जहन में रखने की है। आपके छठे इमाम ने कहा है कोशिश किया करो, मजबूरियां आ रही आती हैं, ये नहीं मैं कहता, मजबूरियां हम भी सब मजबूर हो जाते हैं कभी, लेकिन जब पता चले किसी मैयत का मामला है तो उसमें शिरकत करो, इसलिए कि उस मैयत को देख के अल्लाह जितना याद आना चाहिए और अपनी मौत याद आनी चाहिए, ये पता चलना चाहिए, ये एहसास होना चाहिए कि जिंदगी खत्म होने वाली, असल सफर अगला है, उसकी तैयारी हो। छठे मौला फरमाते हैं कि जब किसी मैयत को देखो ना, उसके साथ चलो कब्रिस्तान और ऐसे न चलो जैसे तुम मैयत को लेके जा रहे हो, बल्कि फरमाया ये सोच के चलो कि कोई और नहीं मरा, तुम ही मरे हो और ये लोग तुम्हें लेके कब्रिस्तान की तरफ जा रहे हैं। जब ये ख्याल आएगा ना तो फिर जिंदगी में पलट के देखोगे गुनाह कितने किए, खताएं कितनी हुई, कहां कहां भटका, कहां कहां गलतियां की, तौबा खुद ब खुद होती चली जाएगी, शुरू हो जाएगी। अल्लाह अज़मतुल्लाह, जिस अंदाज में मौला ने समझाया उससे बेहतर कुछ समझा ही नहीं सकता। कहा जब वहां जाओ देखोगे कि उस मस्जिद को कब्र में उतारा जा रहा है, समझो उसे नहीं उतारा जा रहा, तुम्हें उतारा जा रहा। उसकी हैबत को अपने पे तारी करो, सोचो उस कब्र में जाना पड़ेगा, आज कोई और जा रहा है, तुम्हें भी जाना है, समझो तुम्हें उतारा जा रहा। अल्लाह मतलब फिर अजीब जुमले कहे का खुद ब खुद तौबा करोगे, खुद ब खुद ख्याल आएगा, गुनाह भी याद आएंगे, माफियां भी याद आ जाएंगी, तरीके भी आ जाएंगे। और जब मैयत को दफन करके पलटो ना, तो ये सोच के पलटो कि मर तो मैं ही गया था
पर अल्लाह ने मुझे तौबा का एक और मौका अता कर दिया। अब जो जिंदगी है ये तौबा वाली। तो मैयत एक ऐसी शय है कि जब किसी मैयत को इंसान देखता है ना, तो उस वक्त वो अल्लाह की तरफ ज्यादा रुजू हो जाता है, अपनी मौत याद आती है। और फिर मैयत का एक वक्त होता है जब मैयत के लिए दुआ की जाती है, और वो दुआओं में खास दुआ मैयत की नमाज जनाजा। नमाज जनाजा जिसमें आप तिबला रूह खड़े होते हैं, सामने मैयत होती है, मौलाना नमाज पढ़ा रहे हैं, लेकिन हुक्म यह है कि जितने पीछे पढ़ने वाले हैं वो भी दोहराए साथ साथ। उसमें एक जुमला आपके लिए, कभी गौर किया, यकीनन किया होगा, बस दोहरा रहा हूं मैं इस बात को, आपके लिए आपके जहनों में मौजूद है, मैंने भी इशारा किया, आपके जहन वहां पहुंच गए। आप उस मैयत के लिए एक जुमला कहते हैं दुआइया, और उस दुआइया जुमले में आप एक अजीब कलिमा कहते हैं, अल्लाहुम्मा। मुखातिब किसे करे, अपने अल्लाह को। बंदा कभी अल्लाह से भी झूठ बोल सकता है भाई, एक दूसरे से तो हम झूठ बोल लेते हैं ना, किसी को ये कैसे साबित करेगा कि मैं झूठा हूं? अल्लाह से तो ये नहीं कह सकता कि अल्लाह कैसे साबित करेगा। उसका तो निजाम ऐसा है कि जिस आजाए बदन से गुनाह किया है वो खुद गवाही देगा तेरे खिलाफ। जिसे तू अपना हाथ पांव समझता है बरोज कयामत तेरे खिलाफ गवाही देगा। बंदे, हर बंदे के लिए बात, अल्लाह से तो झूठ नहीं बोल सकते, लेकिन एक ऐसी कैफियत में जब मैयत सामने है, रुख क़िबले की तरफ है, मुखातिब अल्लाह को किया, अल्लाहुम्मा, ऐ मेरे अल्लाह, इन्ना ला नअलमो। अब आगे जमा, आगे मुजक्कर और मुअन्नस के सीगे, मिनहा या मिनहो, मिनहा अगर मुअन्नस है कोई औरत है तो, और मिनहो अगर मर्द है, इल्ला खैरा। ऐ हमारे अल्लाह, हम इस मैयत के बारे में जानते ही कुछ नहीं सिवाय इसके के खैर ही खैर। लोगों ने इसका तर्जुमा किया कि हम ये कहते हैं कि अल्लाह, हम तो इसके मैयत के बारे में सिर्फ ये जानते हैं कि तो बड़ा नेक आदमी था, अगर औरत थी तो नेक औरत थी, खैर का मतलब औरत, खैर का मतलब है नेकी। भाई सीधी सी बात है, अल्लाह आपसे गवाही मांगे कि बताओ ये कैसा आदमी है, और आप वहां जब अल्लाह की बारगाह में हो ये जानते हुए भी कि गुनहगार है, खताकार है, गैर मासूम है, भाई फकत गैर मासूम होना काफी है इस बात के लिए कि कुछ ना कुछ गुनाह तो होंगे, लेकिन हम वहां खड़े होकर कह रहे हैं कि इसके बारे में जानते ही कुछ नहीं। मतलब एक तो यह है ना कि ये कहें कि ये अच्छा आदमी था, एक यह है कि हमें तो पता ही कुछ नहीं सिवाय अच्छाई ही अच्छाई के। ला नअलमो, जमा मुतकल्लिम का सीगा, हम नहीं जानते इसके बारे में, इल्ला खैरा, सिवाय खैर के। छठे इमाम से पूछा गया, मौला ये क्या बात हुई, जानते हैं गुनहगार होगा फिर कैसे कह रहे हैं? फरमाया यहां खैर से मुराद नेकी बदी नहीं है, खैर से मुराद छोटे छोटे अमलों पे गुफ्तगू नहीं है, बल्कि मोमिन फकत एक गवाही देता है कि पालने वाले बस इतना जानता हूं ये जो भी था विलायत अमीरुल मोमिनीन वाला था। छठे इमाम का जवाब है जो फरमाया का याद रखो, यहां खैर से मुराद कोई और खैर नहीं है बल्कि होवा विलायत अली इब्ने अभी तालिब, वो मेरे जद अली इब्ने अभी तालिब की विलायत का इकरार है जो आप वहां कर रहे हो। तो अख्तियार
कहते हैं अमीर उल मोमिनीन वाले, खैर वाले, यानी शिया ने हैदर कर रहा। यह हुआ एक लफ्ज। इससे जो पहला लफ्ज है दाइम, एक होता है दाइम, दाइम नहीं, दाइम होता है दाल अलिफ ये मीम, यह है दाल एन अलिफ ये मीम, दाइम। ये जमा है दाम की, दाल ये मीम की। अलमुंजिद में अभी थोड़ी देर पहले देख कर आ रहा हूं ताकि ये चीज कोई इधर उधर ना हो जाए, पूरा यकीन कि कैफियत में गुफ्तगू करने का आदमी। दाइम कहते हैं, अंग्रेजी में इसका तर्जुमा है स्पोर्ट, उर्दू में इसका तर्जुमा लिखा गया टेक, यानी जब किसी शय से खड़ा ना हुआ जा रहा हो ना, तो उसको कोई टेक ऐसी होती है कि जरा सी टेक से वो खड़े होने के काबिल हो जाता है। जब किसी में ये सकत ना हो कि खुद खड़ा हो सके, तो उसे जरूरत होती है कि कोई सपोर्ट मिल जाए जो उसे खड़ा रखे। जैसे खैमे के दरमियान में एक बांस लगाया जाता है जो उस खैमे को गिरने नहीं देता। अल्लाह अज़मतुल्लाह, कहा जब हमें सलाम करो ना तो पहचान के करो। अहले बैत कहते हैं उन हस्तियों को जो अपने शियों के लिए टेक का काम करती हैं। यानी अब अगर तुम हमारे शिया हो, हमारी ज्यारत कर रहे हो, हमें सलाम कर रहे हो, तो फिर हम पे इतना यकीन भी रखो कि तकलीफें जरूर आएंगी लेकिन कभी गिरने नहीं देंगे हम अपने शिया को। गिरने नहीं देते ये किसी को। बेशक ये बंदे में खुती आकर मैं जनाब बड़ी चीज, कभी कभी उसको कहते अच्छा जरा तू भी आजमा ले अपने आप को, फिर जब आजमाइश में आता है तो फिर पता चलता है कि खड़ा हो नहीं सकता जब तक अहले बैत की टेक हम रहा ना हो। ये याद रखना, इंसान इतना ही कमजोर मखलूक है, इसे दो ताकतें हैं जो टेक देती हैं। कुछ को वो वली टेक देते हैं जो औलिया उन नियम हैं, यानी जो नुमाइंदा रहमान हैं, कुछ उनकी टेक पे खड़े होते हैं, कुछ उनकी टेप पे खड़े होते हैं जो नुमाइंदा इबलीस हैं। भाई टेप होती है तो खड़े होते हैं, ऐसे ही तो लाखों का मजमा जुलूस लेके नहीं निकल पड़ता कराची में। टेप तो कहीं से लगी हुई होती है। ऐसे ही नहीं चले जाते। देखिए ये जितने ऊंचे खड़े हैं ना, इनका कद बता रहा है कि इनके अंदर कुछ नहीं है, एक इबलीसी टेक है जिसने खड़ा किया है। याद रखना, और उसका इजहार होता है। इबलीस ऐसे नहीं टेक देता, ये मोहम्मद वाले मोहम्मद हैं जिनका काम है कर्म करना। बेशक वहां टेक उस वक्त दी जाती है जब पहले काम करवाया जाता है। यानी आज एक ऐसा काम उनसे करवा लिया गया कि खुद उन्हीं के कलमा पढ़ने वाले उन पे लानतें भेज रहे हैं। यह हद है कि जिसे दौरे बनु अब्बास में और खुद बनु उमैया में और खुद जिसे उसके बेटे ने लानती कहा, आज मौलवी उसी के लिए। और यहां मैं, मेरा दिल चाहता है मैं जुमला कहूं शहीद नासिर अब्बास का, उन्होंने कहा कह लेने दे इन्हें रजी अल्लाह, ये इन्होंने
نبی اللہ کی حقیقت کو کھول دیا ہے. آج پتا چل گیا کہ یزید جیسے رضی اللہ ہوا کرتے ہیں. حقیقت کو کھول دیا. دائم جمع ہے یہ, وہ ٹیک ہے, سب کے سب ٹیک ہیں. یعنی آپ چاہیں تو خراسان سے ٹیک لے لیں, سپورٹ ترجمہ ہے انگلش میں. آپ چاہیں تو نجف سے لے لیں, آپ کاظمین سے چاہیں تو وہاں سے لے لیں, آپ چاہیں تو کربلا سے لے لیں. یہ سب کے سب ٹیک دیتے, سامرہ چلے جائیے وہاں سے مل جائے گی, سب دیتے ہیں اور یہ کھڑا رکھتے ہیں. گھبرانے کی بات نہیں ہے, آل محمد کا چاہنے والا پریشان نہ ہو. اس لیے کہ بے وارث قوم نہیں ہے, بے وارث قوم نہیں ہے. اگر ان کے ابا یزید کچھ نہیں کر سکے تو یہ اولادیں بھی کچھ نہیں بگاڑ سکے گی. لیکن کچھ دنوں سے اس طرح کے حالات چل رہے ہیں کہ بس خود بخود اندر سے نکل آتی ہے بات. تو عزیزہ نے گرامی, آل محمد کا چاہنے والے کے لیے شرط یہ ہے ان پہ ٹیک لگائے. یہ پریشانی ہے پتہ کیوں آتی, ہم کبھی کبھی ادھر ادھر ٹیک لگا لیتے ہیں. اب ٹیک ادھر لگا کے کھڑے ہو جاتے ہیں کیونکہ وہ ذرا مضبوط نظر آ, کہتے ہیں بھائی بڑی مضبوط ٹیک نظر آ رہی ہے. پتا تب چلتا ہے جب وہ ہل جاتی ہے, ہٹ جاتی ہے اپنے آپ. پھر جب گرنے لگتے ہیں تو پھر ہم کہتے ہیں مولا مدد کے لیے آئیے. حالانکہ منزل اول پہ ہی چاہیے تھا کہ ٹیک لگاتے ہی آل محمد کے سہارے. سبحان اللہ تھوڑا بہت مومن کی زندگی میں دقت تکلیف ضرور رہتی ہے, شک ایسا نہیں ہے کہ وہ نہ رہے. اور وہ دقت اور تکلیف جو ہے وہ اسی لیے ہے کہ آل محمد ہمیں سنبھالے ہوئے ہیں, اور وہ صرف ہمیں نہیں سنبھالے ہوئے, ہماری خطاؤں کو بھی سنبھال رہے ہیں. اور ان خطاؤں کی چھوٹی موٹی سزائیں اسی دنیا میں دلوا کے پاک صاف کر کے لے جانا چاہتے ہیں اپنے چاہنے والے. گھبرانا نہیں ہوتا. آل محمد کے چاہنے والے ٹیک لگاتے ہیں آل محمد پر, جہاں جس حال میں بھی ہیں بہت اچھے حالات ہیں, اس لیے کہ وارث زندہ ہے. پریشان وہ ہوں جن کا وارث کوئی نہیں ہے, ہمارا وارث موجود ہے. بس حدیدو یہ نظام چلانے والے وہ ہیں. استعمال کا کبھی کچھ چیزیں ایسی ہیں جو امام کے حکم پہ ہو رہی ہوتی, ہمیں پتہ نہیں ہوتا. بے شک کیسے حالات ہوتے, بہت اچھے ہو جاتے تو شاید رضاداری بھی نہ کر رہے ہوتے, اس وقت کہیں اور مصروف ہوتے, سبحان اللہ گننے میں لگے ہوئے ہوتے پیسوں. کئی ہوں گے ایسے جن کے پاس اس وقت فرصت نہیں ہوگی, وہ حساب لگا رہے ہوں گے فلانے پروجیکٹ کا بھی حساب لگا لوں, فلانے کا بھی لگا لوں. اللہ عظمت اللہ, بس مولا اتنا دے کہ اس کے ذکر سے غافل نہ ہوں. بے شک سبحان اللہ. مولا اتنا دے کہ ان کی طرف رجوع رہے, اس لیے کہ جتنا اپنے معصومین کے قرب میں جاتے جائیں گے, ان کا قرب نہیں ہے, یہ قربتن الی اللہ کی سمت کا تعین ہوا کرتا. صلوات علی محمد. کس سے کب کہاں کیا کام لینا ہے, بس دعا یہ رکھیں کہ کچھ نہ کچھ ڈیوٹی مولا لیے رکھیں اس سے. کوئی ڈیوٹی بڑی چھوٹی نہیں ہوا کرتی. یہ نہیں ہوتا کہ جناب
मौलाना बन जाए या खतीब हो जाए तो सारे लोग आगे पीछे फिरेंगे, कोई बड़ी ड्यूटी नहीं होती। पता नहीं जो सफ़े अज़ा बिछा रहा है उसका क्या मकाम है मौला की बात। ये तो कभी सोचना भी नहीं कि कुछ छोटा बड़ा होता है यहाँ पर। इस बारगाह में अकीदे देखे जाते, इस बारगाह में नीयतें देखी जाती, निजाम चलाने वाले कहां से क्या चल रहा होता है, उसने कहां पहुंचना होता है। बाज़ोकात सिर्फ इंसान उसमें एक वसीला बनाया जाता है। ये भी नेमत है कि मौला की किसी ड्यूटी में वो हमारा हाथ डलवा ले। एक ऐसे ही शख्स का जिक्र है जिससे मौला ने काम ले लिया। छोटा सा जुमला है क्योंकि चौथे इमाम के अय्याम गुजर रहे हैं, मैं ये जुमला जरूर साल में एक दफा पढ़ा करता हूँ। बहुत से चीजें हैं जो मैं कम से कम एक दफा जरूर पढ़ता हूँ। बच्चों के जहनों में वाकयात आ जाए, तारीखें भरी पड़ी हैं चीजों से, कुछ वाकयात हैं जो हम रोज बार बार दोहराते भी हैं, कुछ बातें जरूर सुनने की लेकिन एक बार होती हैं। याद रखिएगा, इमाम से मंसूब कुछ चीजें ऐसी हैं जो चीजें हमेशा फकत अपने वारिस के पास जाकर ही ठहरती। उनमें से एक चीज अमामा भी है। मजलूम करबला को जिस गुर्बत के आलम में करबला में शहीद किया गया, फकत जिस्म छलनी नहीं था, मौला के जात से वाबस्ता हर शय छलनी थी। ऐसे ही तो सलाम नहीं करते हम जुलजना को। कितने तीर जो हुसैन के नाम पे चले उसे जुलजना ने अपने जिस्म पे लिया। हाँ, रावी कहता है कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने जो अमामा पहना हुआ था, दरअसल वो अमामा रसूल था। फकत हुसैन जख्मी नहीं हुए, वो अमामा भी जख्मी था। जगह जगह से तीर और खंजर के जख्म उस अमामे में भी थे। और सिर्फ ये नहीं, खून हुसैन का भी अमीन बना हुआ था वो अमाम। जब हुसैन घोड़े से जमीन पे आए या शायद उससे पहले, अमामा करबला के रेत में मिल गया, एक तरफ गिर के शहादत मजलूम करबला के बाद इन मलूनों ने लूट का एक बाजार गर्म किया। मौला मुझे तौफीक दे, मेरी जुमले सुना सकूं। लफ्ज नहीं होते, एहसास होता है। एहसास को लफ्जों में बंद नहीं किया जा सकता। जिसके हाथ जो लगता था वो लूट के ले जाता था। हर किसी ने इस लूट में हिस्सा मिलाया। जो ज्यादा ताकतवर थे उन्होंने ज्यादा लूट लिया होगा। यही होता है मैदानों में। एक सिपाही है, कूफे का रहने वाला है, इसे कुछ हाथ नहीं लगा। इसने करबला की रेत में देखा और पहचान गया, कहने लगा ये तो वही अमामा है जो हुसैन के सर पे था। इसने उस अमामे को उठाया। रावी कहता है कि इसके पास कोई कपड़ा था, फौरन उस अमामे को उस कपड़े में लपेट के गठड़ी बना ली ताकि किसी को पता ही ना चले। इसने कहा अगर इनके हाथ आ गया मुझे क्या देंगे, मैं तो छोटा सा सिपाही, मैं बराह रास्त ले जाके इब्ने ज़ियाद को देता हूं, वो मुझे बड़ा इनाम देगा। ये सोच के मौला के अमामे को छुपा के लेके चला। काफले के फौज यजीद के करबला छोड़ने से पहले इसने आशूर की शब, जिसे हम शाम गरीबा कहते हैं, उससे जरा पहले ये करबला से निकला कि मैं जल्दी से जाके पहले इब्ने ज़ियाद को ये दे दूं, मुझे इनाम मिल जाएगा। ये जब कूफा पहुंचा ना, इसे पहुंचते पहुंचते देर हो गई, दारुल अमारा बंद हो जाता था,
इब्न ज़ियाद का घर दरबार बंद हो जाता था, इसे एक रात के लिए इंतजार करना पड़ा। इसने कहा आज नहीं, सुबह सुबह जाऊंगा, जाके इब्न ज़ियाद को दूंगा, उससे इनाम मिलेगा मुझे। ये सोच के अमाम अली के घर आ गए। घर में लाने के बाद एक, क्या कहूं अपने लफ्जों में, एक किसी बर्तन के नीचे छुपा दिया इसने, सहन के कोने में रख दिया, किसी को पता ना चल जाए, और ये बिस्तर पे लेट गया। आधी रात के वक्त इसकी जौजा ने ख्वाब में देखा, जैसे कुछ बीबियां हैं जो इसके घर में आके रो रही हैं। आंख खुल गई, परेशान हुई, ख्वाब नहीं था, हकीकत में कुछ बीबियां थी जो कुछ इस कोने में रोती थी, कुछ उस कोने में रोती थी। ये मोमिना थी औरत, तड़प के उठी, क्या हुआ, कौन है जो रो रहा है? तो किसी ने बताया कि तेरे घर में रसूल की बेटी जहरा आई हुई है। बीबी मेरे घर आई है? कहा, तुझे पता नहीं है तेरे घर में बीबी आई है और वो अपने बेटे का मातम कर रही है? अब जो एक मरतबा इसने गौर से सुना तो इसे आवाज आई, कोई बीबी रो रो के कह रही थी, हुसैन मैं तो तुझे चकिया पीस पीस के बोलती रही, ए मेरे बेटे हुसैन, मां के लिए रोने का कोई एक मकाम मुकर्रर कर दिया, तुझे कहां कहां रो। ये तड़पी तड़पी, एक मरतबा अब जो इसने गौर से देखा ना, इसे महसूस हुआ जैसे आसमान से कुछ नूर है जो उतर रहा है, और वो नूर उतर के सीधा इसके घर के कोने में रखे हुए उस बर्तन की तरफ जा रहा है। ये घबरा के वहां गई कि इसके नीचे क्या है, और एक मरतबा उस बर्तन को पलटा, अब जो पलटा तो उसके नूर नीचे से एक गठड़ी बरामद हुई। ये घबरा गई कि ये गठड़ी क्या है, अब जो देखा तो उस गठड़ी में खून लगा हुआ था। ये घबरा गई, इसने घबरा के जल्दी से अपने शौहर को झंझोड़ा, उठ तो सही, देख हमारे घर में क्या हो रहा है। जब शौहर उठा तो बीबियों की आवाजें बंद हो गई। इसने अपने शौहर से कहा, मुझे बता तो सही इस गठड़ी में क्या बांधा है तूने? इसके शौहर ने एक मरतबा गठड़ी को देखा, कहा तुझे क्या पता, तुझे क्या बताऊं, तू क्यों जानना चाहती है? कहा जानना इसलिए चाहती हूं कि रसूल की बेटी जहरा हमारे घर में आई थी, वो आके हुसैन का मातम कर रही थी। अल्लाह जाने इस गठड़ी में हुसैन की कौन सी शय है कि जिसकी वजह से मां हमारे घर में रोने चली आई। अजीब रिवायत, कबला रावी कहता है कि इसने जब ये सुना ना कि घर में से यदा रोने चली आई, इसका ज़हनी तवादुर रुखसत हो गया, पागल हो गया। इस औरत ने इससे गठड़ी के बारे में पूछा और इसने जल्दी से जाके गठड़ी को सीने से लगाया और बस एक ही बात कहने लगा, कहने लगा मैं किसी को नहीं दूंगा, मैं सिर्फ इब्न ज़ियाद को दूंगा, मैं किसी को नहीं दूंगा, सिर्फ इब्न ज़ियाद को दूंगा। इतनी देर में जो शोर मचा तो मोहल्ले की औरतें भी जमा हो गई। ये शख्स जहन इसका पलट गया, दीवाना हो गया, और यही कहता हुआ जंगल की तरफ चला गया, मैं ये किसी को नहीं दूंगा, ये मैं इब्न ज़ियाद को दूंगा, ये कहता हुआ जंगल में चला गया। उसके बाद इसका क्या हुआ किसी को मालूम नहीं, कैसे वासिले जहन्नम हुआ कोई नहीं जानता। कम से कम 2 साल गुजर गए इस वक्त। एक काफिला हज के लिए चला, अल्लाह ने जिससे मेरे मौला कहा कि मंजूरी जिसके लिए हो जाए और जिससे ड्यूटी लेना चाहे, काफले में एक मोमिन भी चला। कैसा मोमिन होगा जिसको अमीने अमामाए हुसैन के लिए मुंतखब किया गया। कहता है मैं काफला हज में चला, हाजी साथ साथ, मैं अपने ऊंट पे सामान लिए हम चल रहे हैं। ये एक मतलब जंगल से गुजर हुआ, जब जंगल से गुजर हुआ ना तो मेरे मशाम में एक खुशबू आई, ऐसी खुशबू थी जो इससे पहले कभी सूंघी नहीं थी।
कहता मैंने अपने साथियों से कहा कि मुझे ये खुशबू सुनाई देती है, मैं जरा देखना चाहता हूं ये खुशबू कैसी आ रही है। साथियों ने कहा देख काफला चल रहा है, काफला रुकेगा नहीं, अगर तू चला गया काफले से बिछड़ जाएगा। अल्लाह जाने उस खुशबू में क्या बात थी। इसने कहा हज फिर कर लूंगा, इस खुशबू के पास रुक जाना है। खुशबू के पीछे पीछे चला, जंगल में आया। अब जो देखा इसने, इसे एक गठरी फटी हुई नजर आई। इसने जो उस गठरी को खोल के देखा, एक फटा हुआ सा अमामा नजर आया और उसके अंदर से वो बेहतरीन खुशबू ना सुनाई दे रही थी, खुशबू महसूस हो रही थी। इसने उसे एक पाक और पाकीजा गिलाफ में एक और गठरी बनाई और उसमें रख लिया, और रखने के बाद दोनों हाथों पे लेके चला कि अल्लाह जाने खून भी लगा हुआ है, फटा हुआ भी है, लगता है तीर या नेजों के इसमें छेद हुए हैं, होगा किसी पर गजीदा हस्ती का। ये सोच के इसने अपने सामान में बड़े तकद्दुस से रख लिया, हज के लिए चला गया। अब ये काफले से बिछड़ गया था, लेकिन जैसे ही इसने ऊंट अपना रास्ते पे डाला, थोड़ी सी देर के बाद काफले के साथ खुद ब खुद शामिल हो गया, हज किया। हज के बाद ज्यारत के लिए लोग मदीने आते थे, ये भी मदीने की तरफ चला, अपने काफले में जा रहा था। मदीने में ये दस्तूर था कि जो मजदूर लोग थे ना, वो आके बाहर खड़े हो जाते थे ताकि जब काफला आएगा उनका सामान उतारेंगे, उनका काम करेंगे, कुछ मजदूरी मिल जाएगी। मजदूर खड़े होते थे, इनका जब काफला पहुंचा ना, इसने उन मजदूरों पे देखा कि किसी को आवाज दू काम के लिए, एक मरतबा हैरान रह गया कि उन मजदूरों के बीच में एक ऐसा ज़ईफ भी खड़ा था जिसकी कमर झुकी हुई थी। बार बार अपने आंखों से बहने वाले आंसुओं को पोंछ रहा था, एक मरतबा हैरान हुआ, कहने लगा ये इतना इतना ज़ईफ मजदूर है, इसे तो कोई मजदूरी भी नहीं देगा। कहने लगा अच्छा चलो मैं ही इसे कोई मजदूरी दिए देता हूं। एक मरतबा आवाज दी, ये भी इसने इशारा किया था, ये वो फौरन इसके करीब आया ज़ईफ और आगे कहने लगा कोई खिदमत है जो मैं कर सकता हूं। इस पे इसने कहा कि देख इस सामान में तू सब तो नहीं उठा सकता, जो तेरा दिल चाहे उठा ले, बस आजादार हो। ये सुनना था या वो ज़ईफ आगे बढ़ा और एक मरतबा उसी गठड़ी को उठाया और सीने से लगा लिया। गठड़ी को उठाया, सीने से लगा लिया। इसने कहा चल मेरे साथ। अब ये चल दिया, सामान हमरा, ये चल रहे, ये शख्स देखता जा रहा है गौर से, जहां कहीं जाना था वहां पहुंचे। इसने गठड़ी नहीं ली, इस शख्स ने कहा शख्स गठड़ी यहां नहीं रखनी, मेरे साथ लेके जरा जल्दी से चल। कहा कहा मैं तुझे लेके चलता हूं। एक मरतबा रोज़ा रसूल पे लेके आया और कहने लगा ये है रोज़ा रसूल, मुझे जरा ईमान से बता इस गठड़ी में जो अमामा है वो क्या है और तेरा उससे क्या ताल्लुक है, इसलिए कि जितनी देर से तेरे सीने से लगा हुआ है मैंने देखा है बार बार उसे चूमता भी है, रोता भी है, चूमता भी है, रोता भी है। एक मरतबा मेरे मौला ने कहा है शख्स तू जानता नहीं है, अरे इसमें जो अमामा है ये मेरे शहीद बाबा हुसैन का बाबा है, अरे इसमें से मेरे बाबा की खुशबू आ रही। खत्म हो गई मजलिस, दुआएं दिल में रखना, मौला अमामा हुसैन का सदका आपकी दुआओं को कबूल करे। बस अदादार इसने ये सुनना था, कह लगा आप कौन है, कहा मैं अली इब्न हुसैन हूं, मैं अली इब्न हुसैन हूं, बस ये सुनना था, कदमों पे गिर पड़ा, कहा मौला मौला मैं तो फकत वसीला बना हूं, मौला आपके बाबा का मामा है, हक आप ही का बनता है, मौला इसे आप ही रख लीजिए। मौला ने लिया, लेके एक मरतबा घर की तरफ चले। बस अदादार मौला घर की तरफ चले, लेकिन हुसैन की खुशबू इससे पहले घर की तरफ आई। अभी मौला ने घर के अंदर कदम नहीं रखा था, किसी बीवी ने हुजरा छोड़ा, किसी बीवी ने मुसल्ला छोड़ा, एक बीवी ने धूप छोड़ी, एक मरतबा दौड़ती हुई बीवियां जमा हुई, अरे आओ हुसैन की खुशबू आ रही है, अरे आओ तो सही हुसैन की खुशबू आ रही है। अब जो बीवियां जमा
لعنت الله على القوم الظالمين سيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون ما تبعوا سيد الصين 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 يا حسين يا حسين يا حسين يا حسين يا حسين يا حسين Ya Hussein, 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 Ya Hussein. परदेस दे लुटिया मेरा घर लोकां ने नाना विच परदेस दे लुटिया मेरा घर लोकां ने नाना विच परदेस दे लुटिया मेरा घर लोकां ने नाना विच परदेस Mera ghar lo kaane nana vich
दसे दी रही वास्ता तेरा भी मैं नाना पवे दी रही फिर भी मार दिते ने रे पुत्र लोकां ने नाना विच पर दे सिदे लुटिया मेरा घर लो साल मैं बुरके चे पले दी रही आप जागा उनु सीने ते सुले दी रही जीर छड़े ओदा कर बल जे जिगर लोकाने नाना विच भर दे सजद में ज़ैनब हूँ मेरे सर तेरे दा कोई नहीं बाजारे जफा सजद में ज़ैनब हूँ मेरे सर तेरे दा कोई नहीं बाजारे जफा सजद में ज़ैनब हूँ मेरे सर तेरे दा कोई नहीं बाजारे जफा मजमा बाजारे जफा सजद में ज़ैनब हूँ मेरे सर तेरे दा कोई नहीं बाजारे जफा सजद में ज़ैनब हूँ मेरे सर तेरे दा कोई नहीं बाजारे जफा सजद में ज़ैनब हूँ मेरे सर तेरे दा कोई नहीं सजद में ज़ैनब हूँ मेरे सर पे
बदर बलवे में नबी जादी फिर वाई गई दर दर मिल जाए रिदा मुझको और मेरी दुआ कोई नहीं बाजारे जफा सजाद मैं ज़ैनब हूँ मेरे सर पे रिदा कोई नहीं बाजारे जफा सजाद मैं ज़ैनब हूँ मेरे सर पे रिदा कोई नहीं बाजारे जफा सजाद मैं ज़ैनब हूँ मेरे सर पे रिदा कोई नहीं याद आता है रह रह के अब्बास मेरा भाई पर याद करूं तुझसे अब तेरे सिवा कोई नहीं बाजारे जफा सजाद मैं ज़ैनब हूँ मेरे सर पे रिदा कोई नहीं बाजारे जफा सजाद हूँ मैं याद आई वफा उसकी जब पास रहा कोई नहीं बाजारे जफा सजाद मैं ज़ैनब हूँ मेरे सर पे रिदा कोई नहीं बाजारे जफा सजाद मैं ज़ैनब हूँ मेरे सर पे रिदा कोई नहीं बाजारे जफा सजाद मैं ज़ैनब हूँ मेरे सर पे रिदा कोई नहीं बाजारे जफा सजाद तेरी हालत देखी नहीं जाती है बेपर्दा मुझे देखे ये बात रुलाती है सजाद तेरी तरह कांटों पे चला कोई नहीं बाजारे जफा सजाद मैं ज़ैनब हूँ मेरे सर पे रिदा कोई नहीं बाजारे जफा सजाद मैं ज़ैनब हूँ मेरे सर पे रिदा कोई नहीं बाजारे जफा सजाद मैं ज़ैनब हूँ मेरे सर पे रिदा कोई नहीं बाजारे जफा सजाद चलूं कैसे लाखों है तमाशाई याद आता है रह रह के अब्बास मेरा भाई फरियाद करूं तुझसे अब तेरे सिवा कोई नहीं बाजारे जफा सजाद मैं ज़ैनब हूँ मेरे सर पे रिदा कोई नहीं बाजारे जफा सजाद मैं ज़ैनब हूँ मेरे सर पे रिदा कोई नहीं बाजारे जफा सजाद
علیک یا نبی اللہ السلام علیک یا رسول اللہ السلام علیک یا باعث الہدا السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ السلام علیک یا مولا یا ابا عبد اللہ الحسین علیہ السلام السلام علیک یا ابن رسول اللہ السلام علیک یا ابن امیر المومنین و ابن سید الوصیین السلام علیک یا ابن فاطمہ الزہرا سید العالمین السلام علیک و علی جدک و ابیک السلام علیک و علی امک و اخیک بالفضل العباس السلام علیکم یا سایر الشہداء کربلا جميعا ورحمۃ اللہ وبرکاتہ السلام علیکم یا مولا یا غریب الغربا السلام علیکم یا معین الضعفاء والفقراء السلام علیکم یا شمس الشموس وانیس النفوس السلام علیکم ایها المدفون في الرسول السلام علیکم وعلى آبائک السبع وابنائک الاربع جميعا ورحمۃ اللہ وبرکاتہ السلام علیکم یا مولا یا صاحب الاسر والزمان علمان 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 من فتن الزمان السلام علیکم یا شریک القرآن السلام علیکم یا امام الانس والجان السلام علیکم یا فاهم الكفر والطغیان السلام علیکم یا دافع الظلم والعدوان جل اللہ تعالی فرجک الہی الہی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اللہ صلی علی محمد اے رب جہاں پنج تن پاک کا صدقہ اس قوم کا دامن غم شبیر سے بھر دے بچوں کو عطا کر علی اصغر کا تبسم بوڑھوں کو حبیب ابن مظاہر کی نظر دے کم سن کو ملے ولولائے اون محمد ہر ایک جوان کو علی اکبر کا جگر دے ماؤں کو سکھا ثانیہ زہرا کا سلیقہ بہنوں کو سکینہ کی دعاؤں کا اثر دے مولا تجھے زینب کی اسیری کی قسم ہے بے جرم اسیروں کو رہائی کی خبر دے جو چادر زینب کی عزادار ہے مولا محفوظ رہے ایسی خواتین کے پردے جو دین کے کام آئے وہ اولاد عطا کر جو مجلس شبیر کی خاطر ہو وہ گھر دے مفلس پہ زر و لال و جواہر کی ہو بارش مکروز کا ہر قرض ادا غیب سے کر دے غم کوئی نہ دے ہم کو سوائے غم شبیر شبیر کا غم بانٹ رہا ہے تو ادھر دے پر محمد والے محمد بلند تر صلوات Hey, Allah, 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 All